喂，你接工了？我应该呢。اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی، تمام دوستوں کا کیا حال ہے جی؟ امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج جی آپ کو جو ہے شوق بھی کروائیں گے کبوتروں کا، اور جی آواز اور ویڈیو کا بتائیں کلیئر آ رہی ہے جی؟ عمران گجر صاحب ہیں جی، زبیر بیگ صاحب ہیں، محمد رحیل ہے، راجہ نبیل صاحب ہیں جی. آواز اور ویڈیو کا بتائیں کائنڈلی، آواز اور ویڈیو ٹھیک ہے؟ جس طرح کے تمام دوستوں کو ہم نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ آپ کو ہر سنڈے کو جو ہے کبوتروں کا شو کروائیں گے، تو اسی طرح آج آپ کو جو ہے نا کبوتروں کا بھی شو کروائیں گے اور کچھ بات چیت بھی کریں گے تمام دوستوں سے. تو جو جو دوست ہمارے ساتھ لائیو ہیں وہ جی آواز اور ویڈیو کا بتائیں ٹھیک آ رہی ہے؟ آواز اور ویڈیو ٹھیک ہے جی؟ جی جو دوست بھائی ہمارے ساتھ لائیو ہیں آواز اور ویڈیو کا بتائیں جی ٹھیک ہے؟ خواجہ ایاز صاحب ہیں جی، آواز اور ویڈیو ٹھیک ہے؟ آواز اور ویڈیو بتائیں ٹھیک آ رہی ہے؟ آواز اور ویڈیو کا بتائیں تاکہ ٹھیک ہو گیا بھائی. لے جی اپنے وعدے کے مطابق جو ہے ہم سنڈے کو جو ہے آپ کو چھ کبوتروں کا شو کروانے جا رہے ہیں. اس سے پہلے جو ہے واہ بھائی سے بات کرتے ہیں جی. السلام علیکم واہ بھائی. جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. اور جس طرح کے پہلے آپ نے ہماری جو پہلی ایک دو ویڈیو تھی ان میں ہم نے بتایا تھا کہ ہم ہر سنڈے کو جو ہے دوستوں سے بات چیت کریں گے اور کچھ کبوتر بھی دکھائیں گے، تو اسی طرح ہم آج سنڈے ہے، اپنے وعدے کے مطابق جو ہے لائیو ہیں اور کبوتروں کا بھی شوق کروائیں گے. اس حوالے سے جو ہے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بھائی، آج صرف میں ایک چھوٹا سا پیغام دینا چاہوں گا. اچھا، آج کسی ٹاپک پہ جو ہے نا وہ ہم ویڈیو نہیں بنا رہے. اچھا، وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ حسیب بھائی، ہم ویڈیو یا کوئی کبوتروں کی پکچر یا کوئی بھی معلوماتی پکچر ہم لگاتے ہیں یا ویڈیو بناتے ہیں، تو یہ بینیفٹ ہے کہ وہ بناتے ہیں اس لیے کہ جو نئے شوقین حضرات ہیں نا، جو دوست ہیں میرے جو نیا شوق مطلب کرنے لگے ہیں، اب جن کو اتنی معلومات نہیں ہے کبوتر پروری کی، ان کے لیے بنائی جاتی ہے ویڈیو. اگر کبوتر ہم دکھاتے ہیں تو وہ بھی اس لیے دکھاتے ہیں، ان کی آنکھ ان کا پر مطلب وہ کبوتر اس لیے دکھاتے ہیں کہ ان کو کچھ پتہ چلے اچھے کبوتر کس طرح کے ہوتے ہیں اور بریڈر کبوتر کس طرح کے ہوتے ہیں. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اگر ویڈیو لگاتے ہیں، ہمارے اتنے فالوورز ہیں 5-6 ہزار سے اوپر جا رہے ہیں، مطلب میری آئی ڈی بھی چل رہی ہے، آپ کی آئی ڈی بھی چل رہی ہے. تو ہم جو بھی ویڈیو وغیرہ شیئر کرتے ہیں یا جو بناتے ہیں ہم اپنے دوستوں کے لیے، اس کو اس حساب سے لائک یا کمنٹ نہیں ہوتے جس حساب سے ہونے چاہیے. تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ یار ہم معلوماتی کوئی پروگرام بناتے ہیں، ٹاپک رکھے ہیں. اب جو پچھلی ویڈیو ہم نے بنائی تھی وہ ویکسین کے بارے میں تھی، اس سے پہلے بھی ہم نے کافی گفتگو کی ہے کبوتروں کے بارے میں. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ یار ویورز، اگر آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، آپ لائک کرتے ہیں، تو اس کو مطلب شیئر بھی کیا کریں، اور ہمیں خود کمنٹ کر کے آپ بتایا کریں کہ کس طرح کی ویڈیو بنی ہے اور اس میں کون سی کمی ہے اور کیا چیز آگے بتانی چاہیے.
हाँ बिल्कुल, और इनको चाहिए अब हमारे फॉलोवर जो हैं इनको टॉपिक खुद बताना चाहिए कि किस किस टॉपिक बारे में पे बात हम की जो जाए। है ना नेक्स्ट वीडियो बनाएं। ठीक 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 है, जिसके कमेंट ज़्यादा आएंगे यानी कि जिस टॉपिक के कमेंट ज़्यादा आएंगे हाँ उस कमेंट पे जो है ना हम वीडियो बनाया करेंगे, मतलब ठीक उस टॉपिक पे हम वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों से यही अपील है कि हम कोई भी पिक्चर लगाते हैं या कोई भी मतलब वीडियो बनाते हैं तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करें, कमेंट भी करें, शेयर भी करें। हाँ अभी के 5-7 हज़ार फॉलोअर्स में से मतलब अगर 1000 बंदा भी हमें कमेंट या शेयर या लाइक करता है तो यही हमारी मतलब मेहनत और मजदूरी बन जाती है इस वीडियो की, मतलब इन दोस्तों के काम आने के लिए। ठीक हो, तो हमारा तो यही मकसद होता है कि जितनी मालूमात हमारे पास है हम इनको बताएं। ठीक है, तो अब देखें ना सही भाई, एक और चीज़ देखने में आई है, जी जी। कुछ दोस्त सिर्फ अपने दोस्तों को ही लाइक करते हैं या कमेंट करते हैं। हाँ जी। अगर मतलब अच्छी से अच्छी तस्वीर भी कोई बंदा लाइक मतलब लगा देता है आईडी पे पोस्ट करता है तो उसको उस हिसाब से मतलब 100 या 150 लाइक मिले हाँ। तो फिर ये मज़ा नहीं आता तस्वीर और वीडियो बनाने का। वैसे ही तो मज़ा तभी आता है जब आप एक अच्छी चीज़ देखकर उसको लाइक और शेयर किया करें, कमेंट अपने करें और हमें बताया करें कौन से टॉपिक पे। करीब हम जो है ना यूट्यूब पे भी अपना चैनल लेकर आ रहे हैं, उसको भी लाइक और शेयर करें आप तमाम दोस्त। इंशाल्लाह जब यहाँ पे हमारी पजीराई हो जाएगी दोबारा से हाँ जी, यानी कि दोस्त हमारी वीडियोस को पसंद करेंगे मजीद तो हम यूट्यूब पे इंशाल्लाह जरूर वीडियो बना के डाला करेंगे और जिस तरह का टॉपिक हमारे दोस्त बताएंगे उसी टॉपिक पे भी हम बात करेंगे, चाहे वो कबूतरों की परख के बारे में हो या ब्रीडर कबूतरों के बारे में हो, वैक्सीन के बारे में हो, या मालूम आती वैसे कोई दोस्त पूछना चाहे मेडिसिन के बारे में यानी कि बीमारियों के बारे में तो हम हाजिर हैं जी, जितना हमें पता है जरूर बताएंगे, उनकी मदद करेंगे। ठीक है जी, तो अभी कुछ कबूतरों का शो करवाते हैं। ठीक है, तो मेरे कुछ कबूतर ब्रीडर वो अब दोस्तों को दिखा देते हैं। आज फर्स्ट टाइम जो है ना मैं मतलब अपनी छत से लाइव आया हूँ तो इंशाल्लाह कुछ कबूतर दिखाते हैं दोस्तों को। ले आ, ले आ। ये ले। खड़े हो, बैठ खड़े हो। ये देखें जी, एक ब्रीडर कबूतर है जी मेरा। ये वाह भाई, किस ब्रीड में से है? ये सबचीना कबूतर है सी भाई, सेबे वाला जी, बिल्कुल माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका, और इसके हार्ड गर्मी में बच्चे ये बजाते खुद बहुत उड़ा हुआ है, इसके बच्चे भी माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले इसके बच्चे का आगे से बच्चा जो है वो ये रात रह के मेरे पास जो है ना अगले दिन आया, अभी छोटा सा बच्चा था। ठीक ठीक, ये तो अब दोस्त इसको देखें, लाइक करें, हमें कमेंट में बताएं कैसा कबूतर है। ये पारा इसका पूरी बनतर इसकी दिखाएं, पंजे शंजे पूरी शेप में दिखाएं, पूरी बनतर कबूतर की। ये देखें जी, ये ब्रीडर कबूतर है मेरा माशाल्लाह सबचीना। ठीक है, ये छत का व्यू है, छोटा सा जाल है और ये एरिया, ये मेरा प्रिंस कबूतर है जी, ठीक कहाँ खा रही है जी? ठीक आ रही है।
पार दिखाएं। इसका क्या रिजल्ट है सीब भाई? माशाल्लाह ये कबूतर तो अपनी मिसाल आप हैं जी। इनका बच्चा एक जगह पे भेजा है अपने दोस्त के पास, तो वो बता रहा था कि दो पार का बच्चा जो है ना इसका जी जी। 3 बजे तक बैठ रहा है। नहीं जी दोस्तों, ये आपके सामने प्रिंस कबूतर का आपको शो करवाया है और इसका बच्चा जो है 3-4 बजे तक जो है ना उड़ रहा है, 2 कली का। उम्मीद है दोस्तों को पसंद आ रही होगी वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें, शेयर किया करें और कमेंट्स में जो है ना मेरे सारे दोस्त भाई वो टॉपिक बताया करें कि किस टॉपिक पे जो है ना हम वीडियो बनाएं, उस टॉपिक पे जो अगली वीडियो आएगी इंशाल्लाह, जिसके कमेंट ज़्यादा आएंगे कि इस टॉपिक पे हो उसी टॉपिक पे जो है ना वीडियो आएगी। ये रेड बुल ब्रीड से है जी सी भाई। अच्छा अच्छा ठीक हो। नीला कबूतर है इनमें से सी भाई। मज़े की बात है सुर्खे भी निकलते हैं। अच्छा, नीले सुर्खे और स्लेटी, ये 3 तरह के बच्चे निकालते हैं। और इधर DHA में इसका बच्चा छोड़ा था, माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आया पिछले बैसाख में। ये तो इंसान कबूतर हैं सी भाई। ठीक हो। आँख क्लियर आ रही है जी? बिल्कुल ठीक आ रही है। ये पार देखें इसका। देख रहे कितनी खुश्क नलियां इसकी। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। ये तमाम दोस्तों की स्क्रीन पर इस कबूतर की जो है फुल पिक्चर है, उसको देखें, लाइक और शेयर करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। ये माशाल्लाह एक ऐसा ब्रीड हमने बनाया है जी, इसमें से स्लेटी सुर्खे और नीले बनते हैं, लाजमी बनते हैं और माशाल्लाह सारे ही उड़ते हैं। अभी आपको एक कैडी कबूतर का शो करवाते हैं। ठीक आ रही है जी। मैं
जो दोस्तों को कबूतर पसंद आ रहे हैं वो लाइक और कमेंट करते जाएँ साथ साथ, ताकि जो है हमें पता चलता जाए। जो दोस्त भाई हमें देख रहे हैं वो जी इन कबूतरों के बारे में हमें जो है ना कमेंट के ज़रिए बताते जाएँ कि कबूतर आपको अच्छे लग रहे हैं कि नहीं। ये जी एक बहुत ही शानदार कबूतर आपको दिखा रहे थे, ये इसका पूरा बॉडी स्ट्रक्चर है। अब इसकी मादा का आपको शौक करवाएंगे। ये उस कबूतर की फीमेल है जी जी, दोनों ही होम ब्रीड हैं। आंख देखें क्लियर आ रही है तमाम दोस्तों को, मादी का पूरा कलर दिखा दें पर उसके ना कटे हुए हैं। ये फीमेल है जी, इससे पहले आपको इसका नर दिखाया है। अभी आपको एक और टैडी कबूतर दिखाते हैं, मेरे पास बजाते खुद बहुत उड़ा हुआ है। ये इलाके का व्यू, ये देखें जी, क्लियर है आंख जी, क्लियर है। थोड़ा सा पार और खोलें, ये जी फुल स्क्रीन पे जी कबूतर है। आप ये मेरा फेवरेट कबूतर है जी, माशाल्लाह बहुत उड़ता रहा है ये कबूतर। ये आप ब्रीड में डाल दिया, ये जेठ में इसको उड़ाता रहा हूँ मैं। ये आपको एक लास्ट लाल आंख का कबूतर दिखाएंगे। सी भाई, इस कबूतर के तीन जगह बच्चे छोड़े हैं। अच्छा, आपकी छत पे भी छोड़े थे, आप खुद बताएं कि इसका क्या रिजल्ट आया था। इसका, इसके बच्चों का जी बहुत अच्छा रिजल्ट है। इसका एक बच्चा जो है ना वहाब भाई ने मुझे दिया था, तो वो अचानक जो है ना एक दिन दाना डालने लगा, तो दो तीन दिन हुए थे खुडे से निकल गया शाम को, और इतना रुला है कि अगले दिन जो है ना शाम को जाके वो जहाँ से निकला था उसी गेट के खुडे के गेट के सामने आया वो। यानी कि इतना अच्छा रिजल्ट है इस कबूतर का, और बच्चा वो माशाल्लाह मेरे पास तीन तीन चार चार बजे तक उड़ा। अकल की जो है ना इंतहा है इस कबूतर। ठीक है, इसके पंजे खाएं।
ये देखें खुश्क पंजों का कबूतर है, बिल्कुल खुश्क पंजे हैं और हड्डी जोड़ इसका जो है ना बहुत आउट क्लास। स्लेटी गोल्डन कबूतर है माशाल्लाह, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका, जहाँ भी इसका बच्चा दिया ना तारीफ ही सुनने को मिली। लें जी ये आज की वीडियो थी, आपको कुछ मेन कबूतर दिखाए अपने खुडे से और लास्ट पे यही पैगाम आपको देंगे, लाइक शेयर कमेंट किया करें, हमें बताया करें कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाएं, इंशाल्लाह उसी टॉपिक पे वीडियो बनेगी। और इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।